जब रेलवे ट्रैक खराब हो जाता है या फिर बीच से टूट जाता है तो इसे यूज करने के लिए थर्माइट वेल्डिंग का यूज किया जाता है, जिसमें एक स्पेशल सांचे का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे रेलवे ट्रैक पे सेट करके इसमें अच्छी तरह मिट्टी लगाई जाती है। फिर इसको गर्म करने के बाद एक खास तरह का मटेरियल डाला जाता है, जिसके साथ कुछ ऐसे मेटल्स को भी मिलाया जाता है। फिर इसमें एक विस्फोट करके मटेरियल को इसके अंदर मिक्स कर दिया जाता है और कुछ देर बाद जब ये थोड़ा ठंडा हो जाता है तो एक मशीन की मदद से इसका एक्स्ट्रा पार्ट को काट कर हटा दिया जाता है। उसके बाद एक ग्राइंडर की मदद से इसे प्लेन कर दिया जाता है, जिसके बाद ट्रेन इसके ऊपर से गुजरने के लिए रेडी है।